अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? तबीयत से बैठी मोहम्मद जाफर तोरे दे दानियाल भी लोग मैं खराब है मेरे पे फिलहाल मैं वक्त चीज़ भी खाना चाहना लेकिन यार मेरा तो रब आना फुल कार बैठे गुस्सा से बैठे वो वीडियो मॉफ भी बरी पे गए तो मैं पर देरा चेक कर देना डरिया देखा ना चेक करना 1 2 3 गो चेक कर पढ़ो लेकिन यार तीन में वेना बुढ़ा जा बंदा है कार बैठे अरे वेना पे अच्छा मेरी प्राडो हाँ चलते हैं आशा अपनी गड्डी तो दिखाने आए आओ पे ए सही ये सारी गड्डी है ये ऐसा कहना से शायद तो एक चंगा लाजा ठीक है ये मेरा एक ड्राइवर वो नाम और गड्डी सही सफा का सफा सही का निकाल गया रे चेक करो अंदर चेक करने आए ये बाहर चेक कर बार ये चेक करो मुझसे लेकिन गड्डी मैं थी करे इहो मसला बस भाई हूँ गड्डी ओके थी वधी गड्डी चला के गिनते हैं वहाँ तक चलते हैं गड्डी तो चेक कर देंगे अंदर लग चेक करो एक खेल पे चलता है ये चेक करो ऐसे ही टीवी है वो भन्ने करी बनवानी है ये चेक करो शीशा ये उत्ते देखो है ये चेक करो मुझसे ये सारी प्राउड है ये प्राउड है तो शीशा खोल करने लगे खुले ना नहीं है लेकिन हाँ सब टाइम का नहीं असल काल गड्डी वो ऐसे आन कर बैठे हैं लेकिन गड्डी तेरी मैली थी गई है हूँ मैंने पे माशाल्लाह हूँ वाला मैंने आए अपने दोस्त को मिलवा 7 सीटर है एक गड्डी था ना हाँ अपने दोस्त मिल गए आए दोस्त मिल गए आए मोहम्मद सत्तर और इंतज़ार करना खड़े अस्सलाम वालेकुम सलाम क्या हाल है ठीक हो तबीयत सब ठीक है हम सब ठीक है तू सा सुना हाँ मैं ठीक हूँ आज स्कूल का नहीं गया स्कूल अच्छा दिन अच्छा गुजरेगा आज बहुत अच्छा दिन है अच्छा भला काल कटे स्कूल ली थी कल इंशाल्लाह स्कूल कठे जो हाँ विवरण तो हम आप मोटरसाइकिल गिद्ध हम लेकिन यार हाली तो व्लॉग शो शुरू करेंगे पे होलो लेकर रहने हिके ने लाइन करो था ठीक है ना और ये वाला सदा मोटरसाइकिल मैं विवरण टेंशन ना करनी जा फिर बहुत मुझ पे सुरूर है असर तेरा ये जरूर है तेरी नजर का कसूर है हाँ भी बात सच्ची सब गाल भूल गई सारी गई देखी की खुली खड़ी है लेकिन इन ऐसी आंतियां सर वो नहीं थी मैंने ये खिड़की देखने पहले ये भूल गया था ओ यार ऐसी तो बंद कर ऐसी बंद थी वैसी लेकिन खिड़की जो बंद थी सी बांधे हैं कोई बोतल मंगवे नहीं है मुंह में जंगी अंदा पे बोतल कितने अंदर लीटर पीने और रिवर पीने तो कट्ठा तो मिल सोगली भी तो मान तो तेरे